हेलो हाय नमस्कार वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज चलतु छतु राई बनवा हॉस्टेल रही कम समय केमी रोसे करहब मुझे देखे से आम छतु को भल भाव काटी नवा आलू को भी छतु को भल भाव हलदी पानी धोई नवा गैस टी को ऑन करी कड़े बस तेल आवश्यक अनुसार दबा छतु टी पकईदबा से हलदी लुण पकईकि भाजवा को स्टार्ट करवा। छतुरे बहुत पानी बाहर आपण मैंने देखिपे केते पानी बाहर। एबे देखंतु छतु भलसे भाजी होगला ब्राउन कलर टिके हो आसला परे काढ़ी नवा तापर जो कटा होइथिबा आलू को पानी लुण हलदी देकी सिझे नवा भल भाव घोड़ने गोलैकी सिझे आपण मैंने देखुथिबे आलू भल भाव सिझी गलानी तो आलू को भल भाव काढ़ी देकी कड़ारू एबे पुणी थरे गैस चूल्हा कड़े को बसैबा आवश्यक अनुसार तेल दे तेल गरम होला परे फुटन फुटवा को छाड़ीदबा तापरे आगुरी काटिकी रखि सोरिष बाटन को ता देहरे देदेबा भल भाव कषिबा भलसे देखते ये मसला कषि होपर अल्प टिके पानी देदेबा कहीं लगिगले सोरिष पिता लगे आगुरी भजा ही रखिथे छतु सीझा ही रखि आलू को पकईदेवा भल भाव कषिबा भल भाव कषि हो गला किसी समय पर आम कौन करवा ना पानी ऐड करवा जो आलू सीझा होता से पानी ऐड करदबा किसी समय पर से फुटवा को आरंभ कला बेलू से गोटे आंबुल ऐड करवा आप खटा न खाऊ स्किप करेंगे तापर लंका गुंड आउ जीरा अल्प अल्प टिके पकईवा ए सब फुटी भल भाव फुटीगला ओल्लैदबा कहीं एबे हो गला आमर आंबुल छतु राई प्रस्तुत। तो डेकोरेट करने मु किछि सेथिरे धनिया पत्र ऐड करछि आपण जदि खाउ नथिबे स्किप करेंगे। देखंतु केते अल्प समय रे हमर हो गला छतु राई जो आपण मानको जदि वीडियो भल लागिथिबो ताले लाइक शेयर सब्सक्राइब करबा भूलिबे नहीं। जय जगन्नाथ।